एक एक करके सब ने उसे सेक्सुअल अब्यूज किया, टॉर्चर किया। वो सबको बताना चाहती थी लेकिन डरती थी। जब उसने दुनिया को इस सब के बारे में बताया तो दुनिया ने उसी का मजाक बना दिया। आई एम टॉकिंग अबाउट द मोस्ट डिस्टर्बिंग केस ऑफ साउथ कोरिया, द मिरयोंग सेक्स स्कैंडल।